आपको पता ही होगा कि गोविंदा के पैर में गोली लगी है, वो भी अपने ही रिवॉल्वर से, जिसका वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है। लेकिन आपको बता दूं कि गोविंदा के पैर में गोली लगने के बाद उन्होंने हॉस्पिटल से एक ऑडियो मैसेज भेजा जिसमें वह कुछ कह रहे हैं, आप खुद सुन लीजिए। आप सब लोगों के आशीर्वाद और माँ बाप का आशीर्वाद और गुरु की कृपा की वजह से गोली लगी थी, पर वो निकाल दी गई है। मैं धन्यवाद देता हूँ यहाँ के डॉक्टर का, आदरणीय डॉक्टर अग्रवाल जी का, और आप सब लोगों की प्रार्थनाएं जो है, आप लोग का धन्यवाद। प्रणाम। जिसमें उन्होंने सबको धन्यवाद किया, अपने माता पिता और भगवान को धन्यवाद किया और उन बाकी सभी लोगों का धन्यवाद किया जिन्होंने उनकी मदद की। लेकिन अभी भी वह पूरी तरीके से ठीक नहीं है। आपको उनकी आवाज़ सुनने से पता ही चल गया होगा। अब इसके आगे क्या अपडेट आते हैं उसके बारे में जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।